आप सभी को मेरा नमस्कार। आपका हमारे चैनल में फिर से स्वागत है। दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है। अगर आपको भी कोल्ड, कफ, नाक का बहना, बंद नाक, गला दर्द, गले में खिच, छाती में जकड़न, हल्का बुखार, सिर दर्द या बलगम से जुड़ी कोई भी दिक्कत है या परिवार में किसी को है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाला है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको जो काढ़ा बताऊंगा वो अब तक का सबसे स्ट्रॉन्ग काढ़ा है और बहुत गर्म भी है। अभी तक इस काढ़े के बारे में किसी ने आपको नहीं बताया होगा। अब फ्यूचर में इस वीडियो की कोई कॉपी कर ले तो मैं कुछ कह नहीं सकता। दोस्तों, मुझे जब भी कोल्ड होता है तो मैं इस काढ़े का ही यूज़ करता हूँ और अभी मुझे कोल्ड भी हो रखा है, जिस कारण मैं ये काढ़ा बना रहा हूँ। दोस्तों, आयुर्वेद में अभी तक ऐसी कोई भी जड़ी बूटियाँ काढ़ा नहीं है जो आपको 2 मिनट या 5 मिनट में कोल्ड से आराम दे दे। लेकिन ऐसी कई अंग्रेजी दवाइयाँ हैं जो आपको कुछ घंटों में ही कोल्ड से आराम दिला देती हैं। लेकिन मैं आपको उनसे बचने की सलाह दूंगा। आपको ऐसी दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए। इसका कारण मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि टॉपिक बहुत बड़ा है। दोस्तों, आमतौर पर कोई भी दवाइयाँ काढ़ा कम से कम 2 दिनों में आपको कोल्ड से आराम दिलाती है और यही सही है। तो दोस्तों, अब मैं आपको अपने काढ़े की रेसिपी बताता हूँ। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, इस काढ़े के लिए हमें चाहिए 10 काली मिर्च, अदरक या सौंठ की 1 गांठ, दालचीनी, आधा चम्मच हल्दी, 2 से 3 इलायची, 6 से 7 लौंग, आधा चम्मच चाय पत्ती, 1 तेजपत्ता, 5-6 पत्ते तुलसी के या बीज, आधा चम्मच अजवाइन और अब सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, मुलट्ठी। इसके बिना ये काढ़ा बिल्कुल अधूरा है। मुलट्ठी की आपको 1 से 2 गांठ ही लेनी है। ये सभी चीज़ें काफ़ी गर्म है। दोस्तों, अगर आप इसका पाउडर बनाना चाहते हैं तो आपको इसमें अदरक की जगह सौंठ ले लेनी है और तुलसी के पत्तों की जगह तुलसी के बीज ले लेने हैं। फिर आप इनको ग्राइंड करके इनका पाउडर बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। अब दोस्तों, आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से कूट लीजिए। इनको अच्छे से कूटने के बाद आप इन सभी चीज़ों को कम से कम आधा लीटर पानी में डाल दीजिए। अब आप इसे कम से कम 20 मिनट तक उबाल लीजिए। दोस्तों, काफ़ी लोगों को इसे उबालने में दिक्कत आती है क्योंकि उबालने में गैस काफ़ी लग जाती है। तो दोस्तों, इसका सल्यूशन आपको ही निकालना होगा। दोस्तों, ये काढ़ा बहुत ही गर्म और स्ट्रॉन्ग है, इसलिए आप इसका यूज़ तभी करें जब आपको कोल्ड हो, वरना आप हफ्ते में 1 या 2 बार ही इसे लें, वो भी सर्दियों में। गर्मियों में आप इसका सेवन ना ही करें। दोस्तों, अब हमारा ये काढ़ा तैयार हो चुका है। आप इस काढ़े में टेस्ट के मुताबिक गुड़ डाल सकते हैं। आप इसे बिना गुड़ के भी ले सकते हैं। अब आप इसे छान लीजिए। अब हमारा ये काढ़ा बिल्कुल तैयार है। आप केवल 1 कप काढ़ा ही पिएं, इससे ज़्यादा ना पिएं। आप इसको दिन में 2 बार ही पिएं। खास करके रात को सोने से पहले आप गरम गरम काढ़े को पिएं। ध्यान रखना, इतना गर्म ना हो कि मुंह ही जल जाए। ये आपको कोल्ड से 2 दिनों में ही पूरा आराम दिला देगा। इससे आपका गला पूरा साफ हो जाएगा। छाती में जमा सारा बलगम साफ होकर मुंह व नाक के जरिए बाहर आ जाएगा। तो अगर आपको इस काढ़े की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हमें आज्ञा दीजिए।